हेलो गाइस, फिर एक नई डिज़ाइन लेकर आया हूँ और ये डिज़ाइन बहुत ही सिंपल डिज़ाइन है। इसमें एक भी वर्क डिफ़िकल्ट नहीं है, एकदम सिंपल। जो आप देख सकते हैं ये डिज़ाइन वो 6 पत्ते का फूल बना दिए हैं और ये जो पत्ते हैं गोल्डन जरी का है और उसके साइड से जो आउटलाइनिंग कर रहे हैं वो साड़ी का कलर है और उसके बाद ये डिज़ाइन हो जाएगी कंप्लीट। तो इस वीडियो में हम किस तरीके से बना रहे हैं सभी देखने मिलेंगे। अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें कि सबसे पहले नई डिज़ाइन की नोटिफिकेशन मिले। वीडियो में एंड तक